ಕನ್ನಡ ವರ್ಣಮಾಲೆ ಕನ್ನಡ ವರ್ಣಮಾಲೆಯಲ್ಲಿ ಒಟ್ಟು ನಲವತ್ತೊಂಬತ್ತು ಅಕ್ಷರಗಳಿವೆ ಕನ್ನಡ ವರ್ಣಮಾಲೆ ಟೋಟಲ್ ಫಾರ್ಟಿ ನೈನ್ ಅಲ್ಫಬೆಟ್ಸ್ ಹೈ ಕನ್ನಡ ವರ್ಣಮಾಲೆ ಮುಖ್ಯವಾಗಿ ಮೂರು ವಿಧಗಳಾಗಿ ವಿಭಾಗಿಸಲಾಗಿದೆ ಕನ್ನಡ ವರ್ಣಮಾಲೆಗೂ ಮೇನ್ಲಿ ತ್ರೀ ಟೈಪ್ಸ್ ಮೇ ಡಿವೈಡ್ ಕಿಯಾಗೆ ಸ್ವರಗಳು ಥರ್ಟೀನ್ ವ್ಯಂಜನಗಳು ಥರ್ಟಿ ಫೋರ್ ಮತ್ತು ಯೋಗವಾಹಗಳು ಎರಡು ಇದು ಮತ್ತೆ ಸ್ವರಗಳು ತೇರಾ ಹೈ ಈ ಆಪ್ಕು ನಂಬರ್ಸ್ ಹಮೇಶ ಎದುರಕ್ಕೇ ಹೈ रखने चाहिए कि टोटल वर्णमाले कितने ही स्वरगलु कितने ही व्यंजनगलु कितने ही और योगवाहगलु कितने ही इसमें से एक ना एक आपको क्वेश्चन आएगा स्वरगलु स्वतंत्र वागी उच्चरिस बहुदादा अक्षरगलु फ्रीली प्रोनाउंस अल्फाबेट्स लेटर्स करको बोलती स्वरगलु आ से लेकर और तक इनको हमें स्वर कहती हैं स्वर मुख्यवा एर विधगल स्वर मेली टू टाइप्स हैं रस्व स्वर शॉर्ट ओवल्स। रस्व स्वर कितने ही छे ही में समय उच्चल मतलब ये प्रनौंस करने के लिए कम टाइम लेती हैं रस्व स्वर मतलब अ इ उ ए ओ ये प्रनाउंस करने के वास्ते में ಥೋಡಾ ವಕ್ ಲೇತಿ ಕಮ್ ಟೈಮ್ ಲೇತಿ ದೀರ್ಘ ಸ್ವರಗಳು ದೀರ್ಘ ಸ್ವರಗಳು ಮತ್ಲಬ್ ಲಾಂಗ್ ವೋಬಲ್ಸ್ ಎ ಸೆವೆನ್ ಐ ಹೆಚ್ಚು ಸಮಯ ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ಉಚ್ಚರಿಸಲಾಗುತ್ತದೆ ಏ ಥಾ ಜಾದ ಟೈಮ್ ಲೇತಿ ಪ್ರೊನೌನ್ಸ್ ಕರ್ನೆ ಕೇಳಿಯೇ ಆ ಈ ಊ ಎ ಐ ಓ ಔ थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है इनको प्रोनाउंस करने के लिए उन जिस लेटर्स को टाइम ज़्यादा लगता है प्रोनाउंस करने के लिए उनको दीर्घ स्वरा कहते हैं जिस लेटर को कम टाइम में प्रोनाउंस करते हैं उन्हें रस्व स्वरा कहते हैं है। संध्याक्षर गु आई और औ को संध्याक्षरा भी कहते हैं आई और को आई और औ को संध्याक्षरा भी कहते हैं ये एग्जाम में आपको क्वेश्चन ज़्यादा पूछा जाता है व्यंजन ये टोटल 34 होते हैं इनको कंसोनेंट व्यंजन व्यंजन मतलब कंसोनेंट्स हैं स्वर द सहायकेंद्र मात्र उच्चारसबोदाद अक्षरहरू ये स्वर मतलब स्वर आई से जो भी स्वर हैं उनकी मदद से ये प्रनाउंस होते हैं प्रनाउंस होने वाले लेटर्स को हम व्यंजन कहते हैं व्यंजन का से लेकर ला को हम क्या कहते हैं व्यंजन कहते हैं व्यंजन ळू 2 व्यंजन के दो टाइप्स होते हैं वर्गीय व्यंजन ये 25 25 हैं है। आ, का से लेकर मा को हम वर्गीय व्यंजन कहते हैं का से लेकर मा को हम वर्गीय व्यंजन कहते हैं ये कितने ही वर्गीय व्यंजन अगलो 25 पत 25 हैं अवर्गीय व्यंजन अवर्गीय व्यंजन गढ़ो या से लेकर ला तक ये कितने ही नाइन है आपको हमेशा से जब जो, जो उसका ये नंबर रहता है वो उसको याद रखना चाहिए नंबर वो वर्गीय व्यंजन कितने ही वर्णमाल्य कितने स्वर गलू कितने ही योगवाह कितने ही आपको वर्गीय व्यंजन कितने ही अवर्गीय व्यंजन कितने ही ये सबको आपको नंबर्स याद रखना चाहिए ವರ್ಗೀಯ ವ್ಯಂಜನಗಳ ವಿಧಗಳು ವರ್ಗೀಯ ವ್ಯಂಜನಗಳಿಗೆ ಟೈಪ್ಸ್ ಫಸ್ಟ್ ಅಲ್ಪ ಪ್ರಾಣಾಕ್ಷರಗಳು ಅಲ್ಪ ಪ್ರಾಣಾಕ್ಷರಗಳು ಹತ್ತು ಅಲ್ಪ ಪ್ರಾಶ್ನಾಕ್ಷರಗಳು ಕಿತ್ನೇ ಹಿ ದಸ್ ಕಡಿಮೆ ಉಸಿರಿನಿಂದ ಉಚ್ಚರಿಸಲ್ಪಡುವ ಅಕ್ಷರಗಳು ಕ ಗ ಚ ಜ ಟ ಡ ತ ದ ಬ ಥಡಿಮೆ ಉಸಿರು ಮತ್ತೆ ಕಮ್ ಟೈಮ್ ಲೇಕರ್ ರೌಂಡ್ಸ್ ಕರ್ನೆ ವಾಲೆ ಕ कम सांस लेकर प्रोनाउंस करने वाले लेटर्स को हम क्या कहते हैं अल्प प्राणाक्षरा कहते हैं जिस तरह हमने स्वरा में कम टाइम शॉर्ट वॉवल्स करके पढ़े कम टाइम लेकर या कम सांस ले कम सांस में पढ़ने वाले लेटर्स ले को रस्व स्वरा कहते हैं इसी तरह व्यंजना में अल्प अक्षर गलू मतलब कम सांस या कम टाइम लेकर पढ़ने वाले या प्रोनाउंस करने वाले लेटर्स को हम अल्प प्राणाक्षर गुलू कहते हैं महाप्राणाक्षर मतलब हेच् उसी उच्चरी अक्षर गलू यहाँ भी सेम जो दीर्घ स्वरा में जो था लॉन्ग लॉन्ग वोबल्स जो ज़्यादा टाइम लेकर प्रनाउंस करने वाले या ज़्यादा सांस खींच कर पढ़ने वाले लेटर्स को हम क्या कहते हैं महाप्राणाक्षर कहते हैं यहाँ पे देखिए ख घ झ झ ठ ठ ठ ध ध भ थर्ड है अनुनासिक अक्षर अनुनासिक अक्षर कितने ही

ಮೂಗಿನ ಮೂಲಕ ಅಥವಾ ಮೂಗಿನ ಸಹಾಯದಿಂದ ಉಚ್ಚರಿಸುವ ಅಕ್ಷರಗಳು ಯಂಜನಗಳು ಅನುಸಿಕ ಅಕ್ಷರಗಳು ವರ್ಣಮಾಲಿಕ ಥರ್ಡ್ ಟೈಪ್ ಯೋಗವಾಹಗಳು ಸ್ವರ ಹಾಗೂ ವ್ಯಂಜನಗಳಿಗೆ ಸಹಾಯ ಮಾಡುವ ಚಿಹ್ನೆಗಳು ಸ್ವರ ಔರ್ ವ್ಯಂಜನ ಹೆಲ್ಪಿಂಗ್ ಹೆಲ್ಪ್ ಕನೆ ವಾಲೆ ಚಿಹ್ನೆ ಮತ್ತೆ सिंबल्स को हम क्या कहते हैं योग कहते हैं योगावाह के दो टाइप्स होते हैं योग मतलब अम आह को हम योगवाह कहते हैं अम को हम क्या कहते हैं अनुस्वरा कहते हैं आहा को विसर्गा कहते हैं योगा कितने होते हैं दो होते हैं तो नंबर्स कितने हैं यो अम को हम अनुस्वरा कहते हैं आहा को विसर्गा कहते हैं आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें थैंक यू